ये रस्सी अंदर फेंक के रखना, पकड़ के रखूँगा। अरे आगे कौन बैठ रहा है? और आप आ जाओ भैया, आप एक साइड आ गया भैया, आप इधर आओ, आप इधर बैठो। ठीक है, चलिए आप कहाँ चले गए? आगे आगे हम लोगों को आगे नेहा आजा, आ जाओ आगे की साइड, मतलब वो आगे से पीछे। हाँ आपके लिए एक कमाज दूंगा मैं, 2 हाई साइड। ठीक है, तो आपने क्या करना है? अंदर घुसना है। ठीक है, सीधा आ गया, पैर नहीं यार, तुम आ गया, अंदर बैठ जाना है। ऐसे पकड़ना, ठीक है। जब मैं 2 हाई साइड दूंगा, ठीक है। चलिए, सबको होना है या सिर्फ इसे होना है? इसी को होना है, बीच वाली। चलिए सब लोग पैडल पकड़िए अपने। हेलो, आप नहीं आओगे? पैडल पकड़ो सब लोग, पैडल। लेफ्ट वाले अपने लेफ्ट में पकड़ना। चलिए पैडल, भैया पैडल पकड़ो, कैसे क्या कर रहे हो? आगे बैठ जाओ, चलो पैडल फॉरवर्ड भाई, फॉरवर्ड आगे। मेरे ऊपर मार रहे हो, ये तो गलत बात है। ये टूटा हुआ दे दिया आपने। भाई, ओ भाई क्या कर रहे हो? अरे कंट्रोल है। आप जुनून आएगा आपको। कंट्रोल है। चलाओगे चलाओगे। चलाओ। स्टॉप स्टॉप स्टॉप। ऐसे जैसे हम लोग बैठे हैं। हाँ, एक पैर उसमें अंदर डालिए, इधर डालिए, और ऐसे चलाना है। पिंदा का तो देख, तुमने तो सब देखा था। हेलो, रस्सी ऐसे नहीं करना कुछ नहीं, ना बैक पैडल। लूलू होना है हम लोगों का पूरी बात। बैक पैडल बोल तो रहे हैं। ऑल बैक ऑल बैक। तू बीच में बैठा भी, फॉरवर्ड ना, चलो फॉरवर्ड। मौसम ही बंद कर दिया। खत्म हो जाएगा। हाँ, और टक्कर हो गई। भाई हम अगेंस्ट जा रहे हैं। भाई कुछ ज़्यादा ही तेज चला दिया क्या हमने? अरे पावर लगाओ यार, क्या कर रहे हो? अरे कर बन रही है, स्टार्ट कर दिया। चला रहे हैं, वो कवर वो कर रहे हैं, अकेले भी चला रहे हैं। वो ना एंगल दे रहे हैं। अबे भाई हम देखते देखते बहुत दूर पहुंच गए।